बच्चे हैं ना, जैसे जो छोटे बच्चे हैं बिल्कुल, जो लाइक न्यू बॉर्न और मदर फीड वगैरह पे होते हैं, उनके लिए भी मुझे बताया था अम्मी ने, एक चम्मच में उसको, चम्मच को गरम करो, टीस्पून को गरम करो, उसके ऊपर थोड़ा सा शहद डालो गरम किए हुए चम्मच पे, तो ऑटोमेटिकली शहद गरम हो जाएगा। फिर उसके अंदर जो अदरक है ना, उसको कचौके लगा के उसका हल्का सा रस निकाल के कुछ ड्रॉप्स उसमें डालो, और जरा सी काली मिर्च, बिल्कुल काली मिर्च, अदरक का रस एंड शहद, और उस चम्मच में गरम हुआ हुआ, मतलब उसको और कुछ नहीं करना। फिर उसके बाद जब वो पूरा मिक्सचर गरम हो जाएगा तो दूसरे सही वाले चम्मच में निकाल के बच्चे को पिलाओ।